का जो एक्चुअल में क्लासेस होना चाहिए वो क्लासेस हो नहीं रहा है और सबसे बड़ी बात यहाँ पे है की हम लोगों का जो वाइस चांसलर होना चाहिए वो भी नहीं है ना ही प्रोफेसर है ना ही कोई टीचर्स है ना ही कोई स्टाफ है कुछ भी नहीं है हमारा जो स्ट्रक्चर होना चाहिए बिल्डिंग वो भी नहीं है ना ही हमारे क्लासेस हो रहे हैं कुछ भी नहीं हो रहा है केवल नाम मात्रा के लिए हमारा यूनिवर्सिटी रह गया है और हमारा फ्यूचर के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है अब तो हमको सभी को पता है कि एक यूनिवर्सिटी से पढ़ने का जगह सिर्फ एकेडमिक जगह नहीं होता है एक यूनिवर्सिटी एक इंसान को इंसान बनाता है हम हम लोग जानते हैं कि जो बड़े इंसान होते हैं विद्यासागर बोलिए है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस बोलिए जिनका अभी जन्म दिवस गया तीस जनवरी को हम सब याद करें बड़े तरीके से बड़े पैमाने पैमाने से नेता लोग उनको मनाए हैं सही लेकिन वो जो शिक्षा चाहते थे स्वतंत्र जो लड़ाई उन्होंने लड़ा था कि अपनी देश में किस तरीके का शिक्षा होगा शिक्षा होगा सबके लिए शिक्षा होगा फ्री ऑफ कॉस्ट शिक्षा होगा सब साइंटिफिक शिक्षा होगा सेकुलर एजुकेशन होगा लेकिन आज हम देख रहे हैं पूरे देश में सिर्फ यहाँ पे नहीं यूनिवर्सिटी में नहीं पूरा देश में शिक्षा लोग शिक्षा को लेकर क्या चल रहा है शिक्षा को लेकर व्यापार चल रहा है দীর্ঘদিন ধরে উপাচার্য নেই নেই অধ্যাপক এমনকি শিক্ষাকর্মী থাকার মধ্যে আছে শুধু বিশ্ববিদ্যালয়ের একটি ভবন বেহাল দশা দার্জিলিং হিল ইউনিভার্সিটি পুরো দমে চালু করার দাবিতে বিক্ষোভে সামিল হলেন পড়ুয়ারা বৃহস্পতিবার ইউনিভার্সিটি চালু সহ ছ মাস ধরে বন্ধ থাকা অনলাইন ক্লাস পুনরায় চালু করার দাবিতে মংপুতে হিল ইউনিভার্সিটি ভবনের সামনে বিক্ষোভ শুরু করেন পড়ুয়ারা অসীমান এক ছাত্র জানান তাদের নিয়মিত ক্লাস হচ্ছে না নেই কোনো উপাচার্য অধ্যাপক এবং কোনো কর্মী এখানে শুধু একটি ইউনিভার্সিটির বিল্ডিং রয়েছে বিশ্ববিদ্যালয় কর্তৃপক্ষ তাদের ভবিষ্যৎ নিয়ে খেলা করছে বলেও অভিযোগ করেন তিনি ছাত্রদের অভিযোগ প্রায় ছ মাস আগে অনলাইন ক্লাস শুরু হলেও কোনো অফলাইন ক্লাস নেই যদিও এ নিয়ে বিশ্ববিদ্যালয় কর্তৃপক্ষের কোনো বক্তব্য পাওয়া যায়নি দার্জিলিং থেকে মৃণাল রানার রিপোর্ট উত্তরবঙ্গ সংবাদ